subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल बीइंग फ्रैंक। ये वीडियो है केमी के बारे में, जो एक हेयर ड्रायर है जिसका मॉडल है KM6821, जो इन सारे कंट्रीज़ में अवेलेबल होगा। चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं कैसा है। ये रहा आपका हेयर ड्रायर, जो आता है नियॉन कलर में। देखने में तो बहुत खूबसूरत लग रहा है कलर। चलिए कुछ इसमें इंस्ट्रक्शन है, पहले वो पढ़ लेते हैं। ये मेड इन चाइना है, इसलिए चाइनीज़ लैंग्वेज में है, और ये रहा इंग्लिश लैंग्वेज में। आपको इसमें मिल जाएगा हेयर ड्रायर इंस्ट्रक्शंस, पावर वोल्टेज के बारे में है, आपको मिल जाएगा वाटर सेफ्टी के बारे में। आगे आप देख सकते हो नियॉन कलर और गोल्ड कलर का कॉम्बिनेशन आप देख सकते हो। कैरी करने के लिए लाइट वेट है। गोल्ड कलर का वैक्यूम है जहाँ से इनटेक होता है। रबर हैंडलिंग है। ये रहा पावर वायर आपका। ये रहा इसका स्विच, जहाँ पे आप फर्स्ट क्लिक करोगे तो बटन खोल होगा, फिर नॉर्मल, फिर आ जाएगा हीट पे। फ्लेक्सिबल भी है ओपन क्लोज के लिए। और आपको ये मिलता है हेयर शेपर, जिससे आप अलग अलग शेप में हेयर अपने ट्राई कर सकते हो, शेप कर सकते हो। और इसके अंदर का कॉइल देख सकते हो। चलिए इसको प्लग इन करके ऑन करके देखते हैं, इसका पावर चेक करते हैं। कूल, नॉर्मल और हीट। नॉर्मल, कूल ऑफ, कूल, नॉर्मल, हीट में आप ज़्यादा देर, तकरीबन कम से कम 5 मिनट रख सकते हो। और ये अवेलेबल है आपको 2 कलर्स में, नियॉन और वाइट।